हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू द चैनल। आई एम श्योर आपने मेरा इंट्रोडक्शन वीडियो देखा होगा, इसलिए आप इंटरेस्ट से ये दूसरा लेसन नंबर 1 देख रहे हैं, मेरा दूसरा वीडियो इंग्लिश लर्निंग के ऊपर। आपको इंग्लिश सीखना बहुत ज़रूरी है आपके लाइफ में आगे बढ़ने के लिए, क्योंकि अगर आपको कोई कहता है कि इंग्लिश सीखना ज़रूरी नहीं है तो आप एक और बार सोचिए। अगर आपको लाइफ में आगे बढ़ना है तो आपको इंग्लिश लगेगा ही, क्योंकि ग्लोबलाइजेशन बहुत बढ़ गया है। अगर आपको बड़े बड़े कंपनीज के लिए काम करना है तो आपको इंग्लिश सीखना भी ज़रूरी है। अगर आपके बच्चों को आपको अच्छा एजुकेशन देना है तो आपको इंग्लिश जानना भी ज़रूरी है, क्योंकि आप अपने बच्चों को सिखा सकते हो। आपको इंटरव्यू देने जाना है तो आपकी इंग्लिश अच्छी होनी चाहिए, चाहे आपको जो कुछ भी कोई भी बोले। सच्चाई तो ये है कि हमें इंग्लिश जानना ज़रूरी है। ये भी मैं बोलना चाहती हूँ कि हमें अपनी अपनी खुद की लैंग्वेजेस भी अच्छे से जानना बहुत जरूरी है। जैसे हिंदी आपको जानना जरूरी है, अगर आप महाराष्ट्र से तो आपको मराठी जानना जरूरी है, अगर आप तमिलनाडु से तो आपको तमिल जानना जरूरी है। उसके अलावा आपको इंग्लिश आना भी जरूरी है, क्योंकि इंग्लिश इज अ ग्लोबल लैंग्वेज। तो अगर आपको कोई बोलता है इंग्लिश सीखना जरूरी नहीं है तो आप एक और बार सोचिए। ज्यादातर लोग जो ऐसा कहते हैं वो बड़े बड़े मल्टीनेशनल कंपनीज में काम करते हैं और बहुत पैसा कमाते हैं। और कैसे? क्योंकि उन्हें इंग्लिश बोलनी आती है। तो आप ऐसे लोगों की बात ना सुनिए। सब लैंग्वेजेस, जहां जितना आप लैंग्वेज सीख सकते हैं उतना आपके लिए अच्छा है। तो आज हम लोग सीखेंगे लेसन नंबर 1, साउंड्स ऑफ द अल्फाबेट। ओके, अल्फाबेट्स के साउंड्स। क्योंकि अल्फाबेट्स के साउंड जानना क्यों जरूरी है? क्योंकि अगर आप अल्फाबेट्स के साउंड जानते हैं ना तो आप आराम से लिख सकते हैं और पढ़ सकते हैं। तो हम लोग बेसिक से शुरू करेंगे। पहले हम देखते हैं कि हमारे पास कितने अल्फाबेट्स है इंग्लिश लैंग्वेज में। आप सबको पता है कि इंग्लिश लैंग्वेज में 26 लेटर्स है ना? और हम सब ये लेटर्स जानते हैं। ए बी सी डी ई एफ जी एच आई जे के एल एम एन ओ पी क्यू आर एस टी यू वी डब्ल्यू एक्स वाई जेड। ये सब अल्फाबेट्स हम सबको ऑलमोस्ट हम सब ये लेटर्स से फेमिलियर है कि नहीं? अभी ये जो 26 लेटर्स है ना, ये भी दो कैटेगरीज में डिवाइड किए हैं, कॉन्सोनेंट्स एंड वॉवल्स। ठीक है, अभी मैं आपको नीचे एक पिक्चर दिखाऊंगी, उसमें रेड में है वॉवल्स और ब्लू में है कॉन्सोनेंट्स। तो ये वॉवल्स के साउंड क्या है? ए का साउंड है ए, ई का साउंड है ए, आई का साउंड है ई, ओ का साउंड है ओ, यू का साउंड है अ, है ना? अभी आप इसको हिंदी से कंपेयर करिए। ए ए है ना? अभी ई का है ए, आप कंपेयर कर सकते हैं ना आराम से। क्यों? क्योंकि इंग्लिश और हिंदी में ये एक फर्क है। जो हमारा हिंदी लैंग्वेज है वो ऑलरेडी एक फोनेटिक फॉर्म में है, मतलब जिसमें आप जो जैसे आप उसको प्रोनाउंस करते हैं आप वैसे ही उसको लिखते हैं। लेकिन अभी हम लोग ये जो ए बी सी डी बोलते हैं, हम लिखने के बाद उसको जो प्रोनाउंस करते हैं तो हम अलग तरीके से प्रोनाउंस करते हैं। अभी फॉर एग्जाम्पल मैं आपको दिखाती हूँ कि उसके पहले हम लोग ये देखते हैं कि ये जो अल्फाबेट्स मैंने आपको दिखाए ना, 26 अल्फाबेट्स, इनका एक एक ग्रुपिंग है ऑफ 7, ग्रुप ऑफ 7 वावल साउंड्स है। ठीक है, उसके अंदर इसको डिवाइड किया, ये 26 लेटर्स को 7 बेसिक साउंड्स के अंदर डिवाइड किया। जो ये नीचे जो कॉलम है ना, अभी हर कॉलम में आप एक पर्टिकुलर साउंड सुनेंगे। ये जो लेटर्स है वो तो अलग अलग है, लेकिन साउंड आप जब मैं एक कॉलम के लेटर पढ़ूंगी ना तो आपको साउंड के ऊपर ध्यान देना। अभी जब मैं फर्स्ट कॉलम पढ़ूंगी आपको एक साउंड सुनाई देगा, वो है ए। ओके, तो आप देखिए ए एच जे के, आपको एक कॉमन साउंड सुनाई दे रहा होगा ए करके, है ना? अभी हम नेक्स्ट कॉलम में देखेंगे बी। ठीक है, आप इसमें आपको एक साउंड सुनाई देगा ई। ठीक है, बी सी डी ई एफ, सॉरी ई जी पी टी वी, है ना? ये एक साउंड है, इसमें एक प्रोमिनेंट साउंड क्या आ रहा है? ई, है ना? अभी हम नेक्स्ट कॉलम में देखेंगे एफ, इसमें आपको एक साउंड सुनाई देगा ए, एल एम एन एस एक्स जेड, है ना? ए करके एक साउंड आपको सुनाई दे रहा है। अब ये है आई, इसके साथ एक ही और है जोड़ी वाई, है ना? आई सुनाई दे रहा है। फिर इसमें इसके साथ कोई जोड़ी नहीं है, ये है ओ। और अभी इसके साथ आपको एक साउंड सुनाई देगा यू। ओके, क्यू यू
W है ना, U करके एक साउंड कॉमन है, एक और है R, इसके साथ भी और कोई अल्फाबेट नहीं है। ठीक है, अभी हम देखेंगे कि जो अल्फाबेट्स है हम उसको प्रोनाउंस कैसे करते हैं। ठीक है, फॉर एग्जांपल अभी ये यहाँ पर मैंने एप्पल लिखा है, APPLE, ये तो है मैंने लिखा है, लेकिन इसको हम प्रोनाउंस कैसे करते हैं, एप्पल है ना। तो हम जब एप्पल कहते हैं तो हम एक अलग साउंड यूज करते हैं, लेकिन हम जब उसको स्पेल करते हैं तो हम अलग साउंड यूज करते हैं। ठीक है, तो जो साउंड हम लोग प्रोनाउंस करने के लिए यूज करते हैं उसको कहा जाता है फोनिक्स। ओके, जो साउंड हम लोग प्रोनाउंस करने के लिए यूज करते हैं उसको कहते हैं फोनिक्स। तो एक्चुअली इसका प्रोनाउंसिएशन कैसा होगा, एप्पल, एप्पल, लेकिन हम स्पेल कैसे करेंगे, मतलब इसको स्पेलिंग कैसे बताएंगे, APPLE। ओके, तो अभी इसको कहते हैं जो फोनिक्स ना, उसके बारे में हम थोड़ा सा देख लेते हैं। फोनिक्स किस लिए यूज किया जाता है, टू टीच पीपल हाउ टू रीड एंड राइट। फोनिक्स इज अ वे टू टीच पीपल हाउ टू रीड एंड राइट। पढ़ना और लिखना इजी करने के लिए फोनिक्स सिखाया जाता है। और वो क्या करता है, it gives a relationship between the letters of the written language and the sounds of the spoken language। जो फोनिक्स है वो एक संबंध बताता है किसके बीच में, जो लिखने वाले लैंग्वेज के बीच में और बोलने वाले लैंग्वेज के बीच में संबंध देता है फोनिक्स। तो अगर मैंने आपको ए बोला तो आप समझ जाएंगे कि वो है ए, तो लिखने के टाइम आप ए नहीं लिखेंगे, आप ए लिखेंगे। तो थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड है, लेकिन आप समझ जाएंगे। अगर आप स्टार्टिंग से बेसिक से जाएंगे तो आप आराम से समझ जाएंगे। आप बीच में से शुरू करेंगे तो फिर आपको नहीं समझ में आएगा। ठीक है, द लेटर एन, अब यहाँ पर हम एग्जाम्पल देख रहे हैं, ये जो लेटर एन है वो कौन सा साउंड रिप्रेजेंट करता है, नो, है ना, नो। और ये है कई वर्ड्स में यूज होता है, जैसे नोस, इसका स्पेलिंग क्या है, NOSE, लेकिन हम बोलने के टाइम एन यूज नहीं करते, हम न यूज करते हैं और हम क्या बोलते हैं, नोस, न्यू एंड नेल। ठीक है, तो अभी हम देखेंगे कि फोनिक्स को कैसे, फोनिक्स में ये अल्फाबेट्स को कैसे प्रोनाउंस किया जाता है। तो मैंने आपके लिए एक हिंदी में एक कॉलम बनाया है। ओके, तो अभी यहाँ पर मैंने इंग्लिश लेटर दिया है और यहाँ पर आपको बोलना ऐसे है, से एज मतलब ऐसे बोलिए, से मतलब बोलना, एज मतलब ऐसे, तो ऐसे बोलिए। तो ये लेटर है आपका ए, तो आप कैसे बोलेंगे, ए, बी, ब, सी, क, डी, ड, ई, ए, एफ, फ, जी, ग, एच, ह, आई, ई, जे, ज, के, क, एल, ल, एम, म, एन, न, ओ, ओ, पी, प, क्यू, क्व, आर, र, एस, स, टी, ट, यू, अ, वी, व, डब्ल्यू, व, एक्स, वाई, य, जेड, ज। तो ये है आपके साउंड्स, फोनिक साउंड्स ऑफ द अल्फाबेट्स। तो आज का आपका असाइनमेंट है, इनको अच्छे से समझ के लेना है। ये जो साउंड्स है ना, इसको आप अच्छे से समझ के लीजिए। तो हम नेक्स्ट लेसन में क्या करेंगे, आप जो साउंड समझ गए ना, तो हम दो दो लेटर के वर्ड पहले समझेंगे, दो दो लेटर को कैसे प्रोनाउंस करते हैं। आप में से कई सोच रहे होंगे मैं इतना बेसिक क्यों जा रही हूँ। मैं ना, ये जो सीरीज है मैं चाहती हूँ कि इवन वो लोग हैं जिनको सिर्फ अल्फाबेट्स पता है और उनका अभी तक पक्का नहीं है, वो भी आसानी से सीख ले। तो देयर इज नो हार्म इन लर्निंग, है ना, सीखने में कोई हानि नहीं है, जितना सीखोगे उतना आपके लिए अच्छा है कि नहीं। एंड आप क्या कीजिए, आप भी सीखिए, आपके दोस्तों को भी सिखाइए, उनको भी, इनके साथ भी ये वीडियो शेयर कीजिए और उनको बोलिए सीखिए। आपके घर में आपके मम्मी डैडी, अगर अभी तो लॉकडाउन के टाइम सब आराम से घर में बैठे, कुछ प्रोडक्टिव हो जाए, है कि नहीं, तो आप ये वीडियो आपके फ्रेंड्स, आपके फैमिली, आपके मम्मी डैडी, आपके दादा दादी, नाना नानी, सबके साथ शेयर कीजिए और उनको कहिए चलिए हम सब मिलके इंग्लिश सीखेंगे, है कि नहीं। सो आई विल सी यू इन द नेक्स्ट क्लास। आई होप आप ये अच्छे से पढ़ेंगे, फिर हम लोग नेक्स्ट क्लास आसानी से कर पाएंगे। ठीक है, टिल देन स्टडी वेल एंड आई विल सी यू इन द नेक्स्ट क्लास। टेक केयर, गॉड ब्लेस।